एक बार ZX10R की आवाज सुनाओ, फ्लाई बाय। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। ZX10R की फ्लाई बाय। है नहीं, एक बार माइक में सुनाओ, माइक में कैसे सुनाऊं? माइक में ऐसे ही सुना दो पास आके बस। और वो जो दूसरी वाली होती है घेर वाली कैसे? एक बारी दोबारा, एक बारी। हाँ एक बारी कैसे? ओह माय गॉड। हैं वो मारती है क्या कहते हैं वो? हाँ हाँ एक बार और कैसे?